છે. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. We welcome you all tonight to the live service of Sajid Rival Blessing International Ministries. Hallelujah. So, aap logo ko pata hai, before we go into the tonight service, we all pray together. Hallelujah. We all pray together to our King, our Lord and our Savior. Hallelujah. So before we go to the, you know, the prayer also, what we'll do is like we'll take one of the verses and we'll meditate on that. Hallelujah. In Proverbs, it says, A merry heart doeth good like a medicine. जब आपका दिल खुशी होता है, आनंद से भरा होता है, वो आपके लिए एक medicine जैसे काम करता है, बोलते हैं. Hallelujah. So tonight, जो जो आज मुझे देख रहा है, I want you to be happy. Hallelujah. I want you to be, you know, merry, full of joy. Hallelujah. I don't want you to be sad. I want you to be happy tonight. Hallelujah. Because the Holy Spirit is the spirit of happiness, the spirit of joy. Hallelujah. Also, the Bible says like this, that the merry heart maketh a cheerful countenance. Whosoever is watching me right now, I want you to smile. Hallelujah. Jojo aaj mujhe dekh raha, I want you to smile. I want you to, you know, be joyous. Because a merry heart, as I was saying, you know, make it a cheerful countenance. He smiles. He or she smiles when he has a merry heart. Hallelujah. So tonight, as we go into the prayer, I want you to, you know, I want you to smile. Even if you close your eyes right now, I want you to smile and, you know, pray to our King Jesus. Thank you, Father, Lord Jesus, for this beautiful day, Lord. Thank you, King, for loving us so, so much, Lord. Your joy fills our heart, Lord. Thank you, Jesus, for your joy, for your peace, for your love. You are the real joy giver, my King. There is none that satisfieth, only you, King Jesus. Koi nahi hai Prabhu jo satisfy kar sakta hai human soul ko. It is only Jesus, the living God, who can do that. Hallelujah. So as you are praying with me, I want you to, you know, remember our Lord and Savior Jesus, who died for our sins so that we might be so full of joy. Hallelujah. The Bible says there is joy unspeakable. The Bible says in His presence there is fullness of joy. Uska presence mein koi dukh nahi hai, koi asanti nahi hai. Tonight, I want you to come to that presence. Hallelujah. I want you to open your heart. I want you to smile. I want you to draw closer to Jesus, the real joy giver. उसके जैसा कोई नहीं है. थैंक यू लॉर्ड. जिस जिसके पास अनिवास है, यू कैन प्रे इन टंग्स राइट नाउ. थैंक यू लॉर्ड. मारा बहा शांत की रहा जो. थैंक यू जीसस. देर इज नन लाइक यू लॉर्ड. As you are the real joy giver, Lord. You are the Prince of Peace, the Prince of Life, and there is none like you. Na koi hua mere jaisa. Sing together with me. Na koi hoga तेरे जैसा, ना कोई हुआ तेरे जैसा, ना कोई होगा यीशु. तू है महान यीशु, तू सबसे बड़ा यीशु. तू है महान
तू सबसे भला, तेरे जैसा ना कोई हुआ, तेरे जैसा ना कोई होगा. None like you, Jesus. आपके जैसा कोई नहीं है प्रभु यीशु. Lord, those who are watching me right now, Father. Lord, you fill them tonight, Jesus, with your presence right now, Father. Let's fill the places right now with thy presence, Father. As right now, the fire of God touch their hearts and touch their minds and souls right now. Yes, जो आपको touch हो रहा है, आपको feel हो रहा है, you are feeling the fire presence right now. That's the presence of the Holy Spirit ministering to you. Sing with us. Na koi hua tere jaisa na koi hoga mujhko tune zindagi di hai mere paapon se riha karke mujhko tune zindagi di hai mere paapon se riha karke mere khatir tune खून बहाया है मेरे खातिर तूने खून बहाया है तेरी महिमा मैं करता रहूं मेरे खातिर तूने खून बहाया है आपके खातिर उसने खून बहाया है उसकी महिमा तू करता रहे ओ यीशु तू है महान यीशु तू सबसे भला jaisa na koi hua tere jaisa na koi hoga tere jaisa na koi hua tere jaisa na koi hoga तुझसे पूरा किया जो कुछ मांगा तुझसे पूरा किया दिल से कहता हूँ शुक्रिया जो कुछ मांगा तुझसे पूरा किया दिल
से कहता हूँ शुक्रिया। Sunta ki braha sata, sei braha konta la prikasto korobo shala manta. As you sing to the Lord right now, braha santa ki brako zamanta ki braha zoto. Jesus is listening your prayers right now. Ab jo prarthana kar rahe Yeshu sun raha hai. Yeshu aapke bahut nazdeek hai aaj. As he's very near you, my dear brothers and sisters, he's listening to your prayers right now. Yes, speak to him. Speak your hearts to him. Come on. आप बहुत तकलीफ से गुजर रहे हैं, यीशु जानता है। आपको भी आप पूरा अपने तकलीफ को शेयर कर सकता है अपने परमेश्वर को। Yes, there are some sisters. They are watching. You're feeling like you want to cry right now. You can cry, my sister. Jesus is near you. वो आपका आंसू को देख रहा है, my brother. Yes, Jesus is watching your tears right now. Yes, he's watching your tears. He's healing your hearts, my dear brother and my dear sister. Yes, you that are watching me, my sister, God is touching your heart right now. Yes. Thank you, Lord Jesus. Fill her, Lord Jesus. Fill her with your presence tonight, Lord. Thank you, Jesus. Father, thank you for this glorious worship, Lord. You are here tonight, Jesus. You're here, Holy Spirit. Your presence is here right now, Father. Lord, you have touched thy sons and thy daughters tonight. I praise you for that, Lord. Thank you, Jesus, for all the good things that you have done for our lives, Jesus. There's none like you. Thank you for the anointing, Lord Jesus. Thank you, Lord, for thy appointing of me for their blessings tonight, Jesus. I bless them in your name, Jesus. I release peace upon their lives right now, Father. In your mighty name, Jesus, we all together pray. Amen and amen. Experience Jesus. Every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Amen. Amen. When you live with Jesus, जब आप यीशु का पालन करके उसके साथ जिएगा आप, He never allow any lackness in your life. वो कोई भी कमी गति आपकी जिंदगी में आने नहीं देगा। Experience Jesus. Every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Amen. Amen. When you live with Jesus, जब आप यीशु का पालन करके उसके साथ जिएगा आप, He never allow any. Father, once again we come together in the glorious presence. पिता और एक बार हम आपके महिमा वाले उपस्थिति पर खड़ा करते हैं प्रभु। Thank you for thy loving kindness, mercy, and protection and blessing over our life. आपका दया, आपका अनुग्रह, आपका प्यार के लिए धन्यवाद हमारे जीवन पर। Lord, once again we praise you and exalt from our heart. और एक बार हम आपके नाम को ऊंचा उठाते हैं और दिल से आपको धन्यवाद देते हैं। Because you are only to worthy to worship. क्योंकि आप ही वो प्रभु हो, बस एक प्रभु हो जिसको हम आराधना कर सकते हैं। Yes, Lord, every knee shall bow, every tongue confess that you are the Lord and Savior. और हर एक घुटना टेकेगा और हर एक जुबा ये कहेगी कि प्रभु आप ही प्रभु परमेश्वर हो। Yes, your name above all other names. और आपका नाम हर नामों से ऊंचा है। As every names in this world is below your name. और हर नाम जो इस दुनिया पर है वो आपके नाम के बहुत नीचे है प्रभु। Yes, Lord, show the power of thy name today. हाँ प्रभु, आपका नाम का सामर्थ्य आज दिखाइए प्रभु। Yes, especially against the kingdom of darkness, let them see the glorious power of the name of Jesus. और ये अंधकार का राज्य, especially प्रभु यीशु, आपका महिमा वाला सामर्थ्य को इस अंधकार के राज्य को दिखाइए प्रभु। Yes, Lord Jesus. Yes, Jesus. Yes, we believe tonight. हम ये
विश्वास करते हैं आज रात यू गोइंग टू डील द and deal with the power of darkness and you're going to set thousands of people from the bondage of the demons ki aap hazaron insaan jo shaitan se tarap raha hai prabhu aap usse ladoge aur sabko azadi doge yeshu yes his name is above all other names uska naam har naam se uncha hai ha those who are watching us jo hame dekh raha hai just call upon the name of jesus yeshu ke naam ko abhi apne zuba se pukariye yes you just open your mouth and say the mighty name of jesus aapko apne zuba ko khol ke bolna hai ki isa masih ke samarthya naam se yes amen we are filled with the power of the Holy Spirit right now. हम पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से अभी इस वक्त भर चुके हैं. So Holy Spirit is saying, speak the name of Jesus. पवित्र आत्मा कह रहा है कि यीशु के नाम को पुकारिए. Amen. If you are under the problem, अगर आप कठिनाई के समय पर हो अभी, speak the name of Jesus. यीशु के नाम को पुकारिए. In front of that name, every mountain is going to be Boda. यीशु के नाम के आगे हर एक पहाड़ वो झुक जाएगा. Yesterday, tonight, something God is doing in your life. और आज रात प्रभु आपके जीवन पर कुछ कर रहा है. Just speak the name of Jesus. यीशु के नाम को अपने जुबान से निकालिए. Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Just speak. यीशु के नाम को पुकारिए. Yes, without stop. Just confess the name of Jesus. बिना रुक के यीशु, यीशु, यीशु कहे. Yes, you can say Jesus, Jesus, Jesus. आप कह सकते हो यीशु, यीशु, यीशु. Oh, sharamana dana shanturan bar bar hamashya dana rubala dana shantara dala baushe rukhamana baudhala dar bauna baushe lagara la baushe thara dana baushe hallelujah ramahama shandare lumara habala baushe galbo darat yatma in the name of Jesus. यीशु के नाम से जीसस यीशु योर नेम इज अबाउ ऑल अदर नेम आपका नाम हर नाम से ऊंचा दुरा लदना बौशे सतरा बसन निरमुस दे जीसस क्राइस्ट इज लॉर्ड यस लॉर्ड Every knee shall bow and every tongue confess that Yeshua let us sing right now. is Lord. Yes, by faith you can sing this song. He is Lord. By faith. He is Lord. It's a confession of faith. Kirabasata. He is risen from the dead. He is Lord. Hallelujah. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is the Lord. You are Lord. He is Lord. He is Lord. Jesus is the Lord over all your things. He is risen. यीशु मसीह आपका हर चीज का प्रभु है. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is the Lord. Yes, really, Jesus is the Lord over your all things. हाँ, ये सच्चाई में प्रभु यीशु आपका हर चीज का प्रभु. The Lord means the controller and the head. जो प्रभु का मतलब है जो आपको संभालता है आपका सर. Yes, he is the head of everything. वो सर है सब चीज का सर है. Everything under his control and power. हर चीज प्रभु यीशु का अंदर है और वो सामर्थ्य से चलाता है. When you sing that song by faith. इसलिए आप जब ये गाना को विश्वास के साथ गाते हो. Every problem going to kneel down. हर एक जो प्रॉब्लम है आपके विश्वास के आगे वो नाम जाएगा यीशु के नाम के आगे. Yes, everything. हर चीज. Because that name is powerful than anything in this world. क्योंकि वो नाम हर नाम से सामर्थ्य है इस दुनिया पर. Beautiful Savior, glorious Lord.
नाम सच्चाई में सब नामों से ऊंचा है। Amen. Today we're going to pray for you. हम आज आपके लिए प्रार्थना करने वाले हैं। We saw some prayer requests. हमने आज आपके प्रार्थना का विषय को देखा है। Thank you, Jesus. Yes. Somebody are going through the fear. यहाँ पर कोई इंसान है जो बहुत डर से गुजर रहा है। And the fear about the dead person and dead bodies. जो मर चुका इंसान है उसका शरीर को लेके वो डर रहा है। Yes, right now we're going to pray for you, brother. हम अभी आपके लिए प्रार्थना करने वाले हैं। Yes, you're going to receive the deliverance right now. और बिल्कुल आपको छुटकारा मिल जाएगा। He said the last 2 weeks he could not able to sleep. दो हफ्ता से आप सो नहीं सका। But today, आज, you're going to sleep peacefully. शांति से सोएगा आप। Every spirit of fear, we rebuke from your life. जो डर का आत्मा है, अभी इसी वक्त हम ताते हैं निकलो इस मसीह। And we saw another prayer request. हमने और एक प्रार्थना का विषय देखा आज। One person suffering with the thyroid. यहाँ पर एक इंसान है जो थायराइड कमी से गुजर रहा है। Yes, we're going to pray for you right now. हम आपके लिए प्रार्थना करने वाले हैं। Jesus is a healer. यीशु मसीह चंगाई देता है। Just you believe with us. आज हमारे साथ आप मिलकर विश्वास करें। Agree with us. हमारे साथ agree करिए। We are praying for you. की बात साथ हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। Every thyroid. जो भी thyroid का problem. We command to go out. निकलो अभी यीशु के नाम से। Leave from their body. छोड़ के उस शरीर को चला जाओ। In Jesus. यीशु के नाम से गिराओ। In Jesus. यीशु के नाम से। Some people, I mean, we saw other prayer because some people are watching us from the quarantine center. और हमने देखा कि कोई इंसान है जो हमें क्वारंटाइन सेंटर से देख रहा। Yes, hallelujah, Jesus. Amen. Going to deliver you tonight. यीशु आज आपको छुटकारा देगा। Through his stripes you were healed. उसके खोड़े खाने से आपको चंगाई मिला। Yes, every amen virus and the bacteria has destroyed by the power of the name of Jesus. जो भी वायरस है, जो भी बैक्टीरिया है, यीशु के नाम से जो भी स्कीमें तबाह हो गया। Yes, amen. Because you are carrying the amen indestructive life of Jesus Christ, the soil life is in you. So every death we cancel in the name of Jesus. क्योंकि आप ईसा मसीह का सामर्थ्य जीवन को बिना कोई हरा सकने वाला जीवन को आपके जीवन के अंदर लेके चलते हो, इसीलिए कोई भी चीज आपको नहीं मार सकेगा। Is anybody watching us with infected with coronavirus? अगर आप में से कोई कोरोना से इन्फेक्टेड हो गया मैं देख रहा हूं। Lord, next test, let it be a negative in Jesus' name. Next test में नेगेटिव होगा यीशु के नाम से। Yes, we proclaim it in the name of Jesus. हम डिक्री करते हैं यीशु के नाम से। Yes, Lord, we saw thousands of people. You were delivered out of the hand of the coronavirus. We still hope and believe in you because there is no any healer except you, Jesus. क्योंकि प्रभु आपने हजारों इंसान को उस वायरस से डिलीवर किया है। यीशु आप चंगाई करते हो, हम बस आपको विश्वास करते हैं क्योंकि आप सबको चंगाई देता है। Yes, if anybody watching us from the hospital, अगर कोई आप में से कोई अस्पताल से हमें देख रहा, be healed in Jesus name. चंगा हो जाओ जो भी बीमार है। Any incurable disease, if you are going through the
incurable disease. The doctor could not help you. Amen. We are praying for you right now. अगर आप कोई बीमार से गुजर रहा है जो चंगाई नहीं हो सकता है, डॉक्टर आपको मदद नहीं कर सक रहा है, हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। In Jesus name be healed right now. यीशु के नाम से ठीक हो जाओ। The cancer be healed in Jesus name. वो कैंसर चंगा हो जाओ। Yes. Every skin disease. जो भी आपका चमड़ी में जो problems है। Every financial problem. पैसा का कमी। Every family issues. या फिर परिवार में कठिनाइयाँ। Every addiction and the sin and temptation. जो भी addiction है या पाप है, temptation, lust होता है। Every work of the kingdom of darkness. शैतान का हर काम को। We break right now. हम आज तोड़ते हैं यीशु के नाम से। In Jesus name. यीशु के नाम से। Those who are listen our voices. जो हमारा आवाज को सुन रहा है। Let them be delivered. Let them be free by the fire of God. उन्हें छुटकारा मिलने दे, उसको आजाद होने दे। प्रभु यीशु आपके consuming fire से। Yes, let them be free. आजाद कर दे अभी। Because you are a deliverer. क्योंकि आप छुटकारा देने वाले पिता हो। Yes, something God is doing tonight. आज प्रभु कुछ कर रहा है आपके लिए। Some of you are filled with the fire. आप में से कोई इंसान पवित्र का आत्मा से आग से भर गया। Some of you are, getting the deliverance. आप में से कोई इंसान को छुटकारा मिल रहा है। Just pray right now. प्रार्थना करिए। If you are filled with the tongues, pray in the tongues. अगर आपको अन्य भाषा मिले पवित्र आत्मा तो पाए खराबो Something great deliverance take place in your home. क्योंकि परमेश्वर का छुटकारा आपकी तरफ आपके घर की तरफ आ रहा है। Yes, some of you are watching us right now. अभी आप में से कोई हमें देख रहा है। In your family you are alone in faith. आपके परिवार में आप आपके विश्वास में अकेले हो। You are praying for your family members need to come to Christ. आप ऐसा प्रार्थना कर रहे हो कि मेरे प्रभु मेरे परिवार को यीशु में लेके आओ। Tonight. आज God is sending His fire to set your whole family free from the hand of the demon. प्रभु यीशु अपने आप को भेज रहा है कि शैतान का जो भी काम है Demons का जो काम उसको जला देगा। Yes, amen. Your family is going to be set free. आपका परिवार वो आजाद हो जाएगा विश्वास करिए। If you are the person listening this voice. अगर आप वो इंसान हो जो हमारी आवाज को सुन रहा। Yes, you pray. प्रार्थना करिए अभी प्रार्थना करिए। You don't look any other people. एक दूसरे को मत देखिए। What they are doing it doesn't matter for you. जो वो लोग कर रहा है उसको आप ध्यान मत दीजिए अभी। Now we are speaking for you. हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। Yes, the Holy Spirit is focusing on you. पवित्र आत्मा आपको फोकस कर रहा। The heaven open for you right now. स्वर्ग राज आपको देख रहा। Amen. The ear of God is open for your prayer right now. परमेश्वर का जो कान है वो आपके लिए खुला है अभी। So just pray right now. प्रार्थना करिए। Yes, your family is going to touch right now. आपका परिवार को पवित्र आत्मा छुएगा। Yes, something God is doing for you. God आपका सिचुएशन के लिए कर रहा। सारा भी अंको। खाबासा खाबा। Yes. खाबासो। The Holy Spirit inspired now. शोराबासा। लोरा मको। लोराबासा। प्रभु का आपके परिवार फॉर योर चिल्ड्रन आपके संतानों के लिए हमें फॉर योर पेरेंट्स और फैमिली मेंबर्स आपका परिवार पिता माता के लिए फॉर योर रिलेटिव आपका रिलेटिव के लिए द गॉड्स हैंड इज वर्किंग राइट नाउ प्रभु का हाथ आपके लिए काम कर रहा लॉर्ड हाउ मेनी प्रेयर रिक्वेस्ट आर ऑलरेडी रिटन लॉर्ड जितना भी प्रार्थना का विषय आया प्रभु वी सरेंडर टू थाई माइटी हैंड उन्हें हम आपके हाथों में समर्पण करते हैं वी गोइंग टू लिसन फ्रॉम थाई वर्ड हम आपके वचन से सुनने वाले हैं स्पीक टू अस हमें बातें करिए प्रभु हेल्प अस टू बी अंडरस्टैंड इन द प्रॉपर वे लॉर्ड हमें मदद करिए ताकि हम बहुत अच्छा से समझ सके The word is like a fire. आपका जो वचन है वो आग की तरह Let it burn in our soul and spirit. उसे जलने दे प्रभु उसके प्राण में और आत्मा में While Jesus was talking with his disciples, जब ईसा मसीह अपने चेले लोगों के साथ बात कर रहा In their heart burned with fire. वो लोग का जो दिल था ईसा मसीह की आवाज को सुन के वो लोग का दिल जलने लगा That same way tonight, put thy fire in the heart. Of the people. उसी प्रकार से यीशु आपके आवाज को इस्तेमाल करके प्रभु आप उनके दिल पर वो आग को बिल्कुल जला दीजिए प्रभु Thank you, Lord. We surrender everything to thy mighty hand. हम सब चीज को आपके हाथों में समर्पण करते हैं In Jesus name we pray. यीशु के नाम से प्रार्थना करते हैं Amen. Amen.
Tonight, the Holy Spirit inspiring us. आज रात पवित्र आत्मा ये हमें इंस्पायर कर रहा है. Our God is doing the great work for you. प्रभु ये जो पवित्र आत्मा आपके लिए बहुत बड़ा काम कर रहा है. If you are praying for especially deliverance of family members. अगर आप प्रार्थना कर रहे हैं कि आपका जो परिवार है वो उसको आजादी के लिए आप प्रार्थना कर रहे हैं. Our God already sent His fire to set your family free. परमेश्वर ने अपने आग को भेज चुका है वो आपका परिवार को आजाद करने के. Our Holy Spirit is working. Amen. In your family. पवित्र आत्मा आपके परिवार पर काम कर रहा है. Amen. Many healing has taken place. बहुत सारा चंगाई हो चुका है. Amen. Still we are experiencing the God presence and power in this place. और हम ये अनुभव कर रहे हैं कि परमेश्वर का सामर्थ्य और शक्ति इस जगह पर है. So we believe. That same fire, same presence, you are experiencing where you are. और हम ये विश्वास करते हैं कि वो ही आग और वो ही उपस्थिति जो पवित्र आत्मा का आप महसूस कर रहे हैं. Amen. We are praying for you. हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं. Amen. If any prayer request, you can write it down. अगर कोई प्रार्थना का विषय है आप नीचे पर लिख सकते हो. Amen. You can go to our YouTube channel. आप हमारे YouTube channel पर जा सकते हो. Amen. You can share that YouTube channel. वो जो YouTube channel है उसके videos को आप share कर सकते हो. Amen. Amen. Many people can get a deliverance and blessing through. Amen. Our all message. और आपका share की वजह से वो message को इस्तेमाल करके प्रभु बहुत सारे इंसानों को छुटकारा देगा. Amen. Amen. God may bless you. परमेश्वर आपको आशीष करे. Amen. Yesterday we think about the shoe of the preparation of the gospel of peace. कल हमने परमेश्वर का जो अच्छा news का हमने जो gospel का अब जूता के बारे में हमने पढ़ा था. Amen. Finally time was so I quickly bind up yesterday message. आखिर में समय थोड़ा कम हो गया इसलिए हम अपने पास से बहुत जल्दी खत्म कर दिया. Amen. Yesterday we talk about the shoe of preparation to in between you and the people. In between you and the other. कल हमने जूता के गॉस्पेल के जूता के बारे में हमने बात किया था कि बीच में आपका और अलग इंसान के बीच के बारे में हमने बात किया. So we need to be always prepared to share the good news to other people. इसलिए हमें हर समय हमें तैयारी बिल्कुल तैयार रहना है. हमें जूते पर होना है कि जब भी हमें परमेश्वर के वचन को प्रचार करने का समय मिले हमें कर देना है. Amen. Another meaning is the shoe is showing the readiness, the preparation, another level. और एक मतलब यह है कि जो जूता है जब आप जूता पहन लेते हो वो दिखाता है कि आप तैयार हो चुके हो, आप कहीं जाने के लिए रेडी हो चुके हो. Amen. When Jesus want God want to bring out the people of Israel from the Egypt. जब प्रभु यीशु जो मिस्र देश से वो यहूदी इंसान को निकालना चाहता था. Amen. That time, that night when the lamb was sacrificed, God said to you need to gird your loins with a belt and put the shoes. उस समय जब वो लोग बलिदान चढ़ा चुका था तो प्रभु ने इस प्रकार से कहा कि आपको जो आपका जो बेल्ट है जो आपका लोयंस है जो आप पहनते हो कमर पर उसको आपको कसना है और आपको अपना जूता को तैयार रखना है. Amen. That shows us. ये दिखाता है. That means the people are coming out from the bondage to the freedom. ये दिखाता है कि जो इंसान है वो बंधन के जगह से वो छुटकारा के जगह पर आ रहा है. Amen. This is a readiness. ये है कि तैयारी. So those who are watching us. इसलिए जो हमें देख रहा है. You always wait for your deliverance. आप हमेशा अपने छुटकारा के लिए रुकते रहते हो. Yes. You don't give up. आपको हार नहीं मानना. You always wear the shoe and waiting for your deliverance. हमेशा वो जूता को आप पहन के रखिए और तैयार रहे. Some people are waiting for their healing and deliverance maybe 10 years. Some are the 5 years. Some are the 2 years. Some are 1 year. But the deliverance. Amen. Must come to you. कोई भी इंसान अपना छुटकारा के लिए 10 साल रुकता है, कोई 2 साल, कोई 1 साल, किसी का 1 दिन पर भी हो जाता है. लेकिन आपको विश्वास के साथ वो जूता को पहन के आपको तैयार रहना है कि आज मेरा दिन है. Amen. You don't give up. आपको हार नहीं मानना. Amen. If tonight you didn't receive any blessing, अगर आज रात आपने आशीष को ग्रहण नहीं किया है, Don't remove your shoes of preparation. अपना जो आपका जो जूता है जितना आपने तैयारी किया तो उसको आपको खोल के नहीं छोड़ना. Amen. That means you need to believe it tomorrow. आपको ये विश्वास करना है कि नहीं मैं पहन के रहूंगा, कल मेरा दिन है. When I came to Christ, जब हम मसीह के पास ये समय आया. Amen. I took many fasting and prayers. और हम मसीह के पास बहुत फास्टिंग और बहुत प्रार्थना किया. Amen. When morning I am praying, जब सुबह हमारे मसीह के पास I said I believed God today going to deliver me. और पास्टर ये बोलता था कि आज प्रभु मुझे छुटकारा देगा. Evening nothing happened. शाम को कुछ नहीं होगा. Evening, I thought maybe it was going to happen night. तो शाम को सोचता था कि आज रात को होगा. I mean, night it didn't happen. रात को फिर नहीं होता है. Then I thought morning. नहीं, कल सुबह होगा. I mean, this way, I hoped.
इस प्रकार से विश्वास करते गया कि होगा वो. Until I got the freedom from the my bondage, I hope and I ready for receiving the deliverance. जब तक छुटकारा नहीं मिला तब तक वो विश्वास के साथ नहीं रुका, तैयारी के साथ चलते गया, चलते गया. I mean, many people wonder they will wait. बहुत सारे इंसान लोग एक दिन रुकता है. I mean, next day they won't. जो अलग दिन आता है नहीं रुकता है. They will say it is not for me. God will do other people, but for me it is impossible. प्रभु उसके लिए करेगा वो विश्वास मेरा मेरे लिए नहीं होगा वो मेरा काम नहीं है ऐसे प्रकार. So the Bible says the preparation of shoe show the preparation of your readiness for the deliverance. इसलिए वचन कहता है कि जूता जो आप पैर पर पहनते हो वो दिखाता है कि आप तैयार हो अपने चंगाई के लिए, अपने छुटकारा के लिए. Amen. Any second, any moment, your miracle, your healing, your deliverance can take place. कोई भी समय, कोई भी सेकंड में आपका छुटकारा, आपका चंगाई ऐसे आपको मिल सकता है. No one can predict. और कोई उसको predict नहीं कर सकता, सोच नहीं सकता है. Amen. This is our faith. ये हमारा विश्वास है. Amen. When while Jesus was doing ministry, जब ईसा मसीह अपना ministry कर रहा था, Amen. Once he entered one synagogue. तो ईसा मसीह कलीसिया के अंदर घुसा एक बार. He saw one woman last 18 years. She was crippled. ईसा मसीह ने देखा कि एक औरत था वहाँ पर जो पिछला 18 साल से वो चल नहीं सकता था. Amen. She could not straight forward because of crippleness, a bent. उसका क्रिपल मतलब पीछे जो आपको पीछे का हड्डी होता है वो थोड़ा टेढ़ा था, इस प्रकार से अच्छा से चल नहीं सकता था. Amen. 18 years she hoped for her deliverance. 18 साल तक वो रुका अपना चंगाई के लिए. So she never miss any synagogue. इसलिए वो कलीसिया पर जाता था विश्वास के साथ. Amen. But one day. लेकिन एक दिन. Jesus entered that place. वो कलीसिया पर ईसा मसीह घुसा. Jesus touched her, amen, that crippled place. और जो पीठ पर जो paralysis था उसको ईसा मसीह ने छुआ. Suddenly she straightened. अचानक से वो इस प्रकार से ऐसे से चलता था, वो इस प्रकार से सीधा हो गया. Amen. Those who are watching us. जो हमें देख रहा है. Amen. Our Jesus is still alive for you and me. हमारा जो यीशु है वो अभी भी जिंदा है आपके लिए, हमारे लिए, सबके लिए. So you always ready to receive your miracles and the healing and deliverance and financial breakthrough. इसलिए आप हमेशा तैयारी रहना है, अपना जूता को पहन के पूरा लेस को बांध के आपको तैयारी रहना है कि आज मेरा चंगाई छुटकारा का दिन है. Any time it may happen. कोई भी समय ये होगा, होगा. Amen. Not only in the prayer time. बस प्रार्थना करने के समय पर नहीं. Any time your miracle going to come to you. कोई भी समय आपका चमत्कार आपके लिए दौड़ के आएगा. How many can believe it today? आप विश्वास करो. Amen. Tonight while you are watching us. आप जब हमें देख रहा है. Your healing may take place. आपका चंगाई आ चुका है आपके पास. Hallelujah. Yesterday also I heard one testimony. Somebody am listening our program. Suddenly they got immediate healing. तो कल भी एक गवाही मिला कि वो प्रोग्राम को देख रहा था, वचन सुन रहा था, तो अचानक से उसको अपना चंगाई मिल गया. Amen. Many people are healing. While they are listening this message, बस वो लोग जो शब्द को सुनता है, प्रचार को सुनता है, वो लोग चंगाई मिल जाता है. So we always ready to receive what you believe. इसलिए हमेशा तैयार रहता है, जो विश्वास करता है उसको रिसीव करने तैयार रहना है आप. It is there is no any special moment, no need. आपको ऐसा नहीं है कि कोई एक स्पेशल मोमेंट होगा तभी मेरा हो सकता है, इस प्रकार से नहीं है. So are you understanding? इसलिए आपको समझना होगा. Need to wear the shoe. आपको वो जूता है उसको आपको बांधना होगा, पहनना होगा. It is a readiness. मतलब वो दिखाता है कि आप तैयार हो अपने चमत्कार के लिए. Amen. That night God said you need to wear a shoes. उस रात प्रभु ने कहा कि आपको जूता को पहन के रखना है. Amen. They came out from the bondage. तो वो लोग जो बंद के रखा था वहां से वो लोग आजाद हो गए. And another meaning, और एक अलग मतलब है. We are always ready to meet Jesus in heaven. और हम हमेशा तैयार रहता है कि जब यीशु आएगा हम लोग डायरेक्ट यीशु के साथ चला जाएगा. Amen. Preparation for the gospel. एक जो अच्छा समाचार है उसके लिए तैयारी. Preparation, readiness for your deliverance and blessing. तैयारी करता है कि आपका जो आज आपका चमत्कार, आपका चंगाई है. Amen. Readiness for always, any time when Jesus come in the mid air, we need to fly. और तैयार रहना है, आपको पवित्र रहना है कि ईसा मसीह आएगा ईसा मसीह के साथ. Amen. That is the readiness of the amen shoe. वो है तैयारी आपका जूता का. Hallelujah. Hallelujah. I want to explain more about that. उसके बारे में और बताना चाहते हैं. Amen. But tonight I am not going to say. लेकिन आज उसके बारे में नहीं कहेंगे. Amen. Because already I gave a heading shield of faith. क्योंकि हमने ये heading दे चुका है कि आज का heading है कि sealed ढाल, विश्वास की ढाल. Amen. Holy Spirit may help you to understand more deep. परमेश्वर आपको मदद कर रहे हो विश्वास की ढाल को अंदर से समझने के. Amen. Ephesians chapter 6 verse 16.
Ephesians chapter number 6 and verse number 16. Above all, taking the shield of faith. सबसे ऊंचा सबसे महत्वपूर्ण जो आपका जो ढाल है विश्वास का उसको लेके चलना है आपको. Where with you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. उसको इस्तेमाल करके जो तीर आएगा जो शैतान आपके ऊपर आग वाला तीर को भेजेगा आप उसको बुझा दोगे. Amen. This word says. ये वचन इस प्रकार से कहता है. The shield of faith. विश्वास की ढाल. Before we studied. हमने पहले पढ़ा था. The breastplate of righteousness is the breastplate of faith and love. छाती का कवच और छाती का प्यार के बारे में हमने पढ़ा था. Amen. There also is the breastplate of faith. वहाँ पर भी ऐसा है कि जो आपका छाती का जो कवच है वो विश्वास से चलता है. Here Bible says the shield of faith. लेकिन यहाँ पर जो छाती का नहीं जो शील होता है शील्ड ऑफ विश्वास के बारे में बात कर रहा है. I mean, I will read that word if I got. अगर हमें ये First Thessalonians chapter 5 verse 8. First Thessalonians chapter number 5 and verse 8. We already meditated on this portion. हमने इसके बारे में हमने थोड़ा पढ़ा था पहले. But let us who are of the day be sober, putting on the breastplate of the faith and love. जो ज्योति में चलता है उसे सोबर रहना है चौकन्ना रहना है कि हम जो अपने छाती में पहनते हैं कवच वो प्यार से भरा होना है. The breastplate of righteousness or breastplate of faith. ये जो आपका छाती का जो कवच है वो आपका धार्मिकता और आपका विश्वास को दिखाता. Then again here saying the shield of faith. यहाँ पर और उसको छोड़ के कह रहा है कि कुछ अलग है वो है ढाल के बारे में कह रहा. This word also starting with above all. यहाँ पर इस प्रकार से कहता है कि सबसे महत्वपूर्ण में. Amen. Means amen. The belt we studied about the belt of truth. कि हमने पढ़ा था कि हम जो बेल्ट के बारे में हमने पढ़ा था. The breastplate of righteousness. हमने पढ़ा कि जो हमारा छाती में जो कवच होता है उसके बारे में. The shoe of the preparation of the gospel of peace. जो जूता होता है gospel of peace का. Amen. Then the Paul mentioned above all. लेकिन वहाँ पर तीनों से ऊपर कह रहा है. Amen. The shield of faith. विश्वास की ढाल के बारे में कह रहा है. Amen. Breastplate of faith protecting our heart. जो ये आपका जो छाती का जो प्लेट के बारे में हमने पढ़ा था कवच के बारे में पढ़ा था वो आपका दिल को बचाता है. Amen. That heart means our spirit. आपका दिल जो क्या है मतलब आपका आत्मा को. Our emotion, our feeling, we already meditated on that portion. हमने इसके बारे में हमने पढ़ा है हमारे emotions, feelings के बारे में. But the shield of faith. लेकिन जो ये shield है दाल के बारे में कह रहा है. Not only protecting our spirit. आपका जो spirit को सिर्फ नहीं बचाता है. It is protecting everywhere. वो हर जगह कहीं से भी आएगा उसको वो रुकाएगा इस प्रकार. Hallelujah. If you have a shield of faith. अगर आपके पास वो दाल है. Amen. You can cover your chest. अपना जो चेस्ट को भी आप कवर कर सकते हैं. You can cover your head. आप अपना सर को भी बचा सकते हो. You can cover your whole part. जिसको आप जहां चाहे आप वहां से रुका सकते हो. So Bible says you need to have shield of faith. इसीलिए वचन कह रहा है कि आपको विश्वास के ढाल तो होना ही पड़ेगा. Every area you need to be that faith. हर जगह पर आपको वो विश्वास हर एरिया पर आपका विश्वास होना होगा. Not only your spirit, protection of your spirit. बस आपका आत्मा को बचाने के लिए नहीं. Not only your mind. आपका दिमाग को बस बचाने के लिए नहीं. I mean mind is coming tomorrow. I hope to teach you. और दिमाग के बारे में हम कल आपको पढ़ाने के लिए सोच रहे हैं. I mean in the body, not only in body. और बस आपका शरीर पे नहीं. I mean whole family you need to protect with the shield of faith. आपका पूरा शरीर को आपका सर से लेके पैर तक कहीं भी आपको वो जो विश्वास का ढाल है कहीं पर भी अटैक होगा तो आपको वहां से बचाना है. Amen. Are you understanding? I will give a little more explanation. So, अभी आपको समझने के लिए हम और थोड़ा थोड़ा बताएंगे. Amen. When you understand the shield of faith, जब आप समझ जाओगे कि विश्वास की ढाल को, it is not only for you. वो बस आपके लिए नहीं है. Whoever connected with you, जो भी आपके साथ जुड़ा हुआ है, Amen. That everyone you need to protected by the shield of faith. वो हर एक इंसान को आपको वो जो शील्ड है उससे आपको बचा के रखना होगा. So the Bible says, इसलिए वचन कहता है, if you believe in Jesus, अगर आप ईसा को विश्वास करते हो, you and your household be saved. आप तो बचोगे, पर आपके साथ आपका जो परिवार है, वो भी बच जाएगा. Amen. That is that person using must need to use the shield of faith. लेकिन वो इंसान जो बचाएगा, उसको इस्तेमाल करना पड़ेगा, अपना विश्वास को इस्तेमाल करना पड़ेगा, ताकि वो अपना परिवार को भी बचा सके. Amen. If you are born again, अगर आप परमेश्वर से नया जन्म लिया आपने, if you are believe in Christ, अगर आप
ईसा मसीह को विश्वास करते हो दैट एक्ट चैप्टर नो नीड टू रीड एक्ट चैप्टर 16 वर्स 31 सेज एक्ट 16 एंड वर्स नंबर 31 कहता है इफ यू बिलीव इन क्राइस्ट अगर आप ईसा मसीह को विश्वास करते हो यू एंड योर हाउसहोल्ड गोइंग टू बी सेव्ड आप तो बचोगे पर आपके साथ आपका परिवार भी बचेगा इफ यू वांट टू सी योर सैलवेशन योर होल फैमिली अगर आपको पूरा उद्धार देखना है आपके परिवार के लिए यू नीड टू टेक द शील्ड ऑफ फेथ आपको जो विश्वास का ढाल उसको आपको लेना ही होगा आई एम नॉट ओनली फॉर योर स्पिरिट एंड सोल एंड माइंड आपका शरीर प्राण और दिमाग के लिए नहीं यू नीड टू टेक द शील्ड ऑफ फेथ वो विश्वास के ढाल को आपको लेना है यू नीड टू बी इन द फ्रंट ऑफ योर फैमिली एंड प्रोटेक्ट एवरी फायरी डार्ट ऑफ द एनिमी व्हिच इज कमिंग अगेंस्ट योर फैमिली और आपको आपके परिवार के आगे खड़ा करना है उसके बाद आपके ढाल को उतारना है जो भी तीर आ रहा है वो बिल्कुल उस तरफ नहीं जाएगा Amen. I saw many families. हमने देखा बहुत सारे परिवार को Amen. If only husband is in faith, they are very faithful to protect the whole family. अगर बस वो जो पति है जो विश्वास पर है तो वो अपना पूरा परिवार को बचाने के लिए पूरा विश्वास योग्य से करता है If wife alone in Christ, अगर एक पत्नी अकेला ईसा मसीह में है she will protect alone that home. और वो पूरा तरीका से कोशिश करता है कि सबको बचा सके If husband and wife both are born again, अगर पति और पत्नी दोनों ही जन्म नया जन्म लिया है परमेश्वर Amen. The husband will say, my wife is going to protect my family. तो पति इस प्रकार से कहता है कि मेरा पत्नी है वो बचाएगा So husband will say, wife you pray. तो पति को बोलेगा आज प्रार्थना करो हमारे परिवार के Then wife say, husband, you pray. पत्नी बोलेगा आप भी आप प्रार्थना करो सो इफ द हस्बैंड एंड वाइफ बोथ आर बोर्न अगेन देयर आई मीन द एनिमी इज अटैकिंग देयर चिल्ड्रन एंड फैमिली इसीलिए वो जो पति और पत्नी दोनों नया जन्म ले चुका है परमेश्वर में तो वो दोनों एक दूसरे को बोलते रहता है वो अनबन के बीच में पीछे से शैतान मार देता है तीर अपने परिवार Because they both are not taking the shield of faith. क्योंकि वो दोनों जो विश्वास के ढाल को लेने के लिए तैयार नहीं है परिवार को रुकाने बचाने के लिए Amen. Before is one person in Christ. अगर एक इंसान ईसा में होता है That time he knows I only know Jesus. तो ऐसा होता है कि अभी तो हमको करना पड़ेगा मैं ही अकेला हूँ So he prayed. तो वो प्रार्थना करता है He believed. विश्वास करता है He applied the blood. वो ईसा मसीह के लहू को डालता है अपने परिवार He took the shield of faith. वो विश्वास के ढाल को उतारता है कि हमको तो करना पड़ेगा ऑप्शन नहीं So all the family came to Christ. तो पूरा परिवार ईसा में आ जाता है I mean, when the family came to Christ, तो जब पूरा परिवार ईसा में आ जाता है Everyone need to take the shield of faith. तो सब परिवार जितना भी है सबको वो कवच को उतारना होगा If your whole family members take the shield of faith, your all relative going to come to Christ. अगर आपका पूरा परिवार वो डिसीजन लेता है और कवच का विश्वास के ढाल को उतारता है वो ढाल पूरा रिलेटिव पूरा कम्युनिटी ऐसे करके पूरा सबको ही समस्या में लेके आ जाए How many are understanding this? आपको समझना होगा Why people are always under the attack of the devil? क्यों हमेशा शैतान अटैक करते रहते सोने में तकलीफ देता है Most of them, they are not taking the shield of faith. क्योंकि वो लोग जो विश्वास का ढाल को उठाने के लिए तैयार नहीं उठाना होगा You need to protect your family. आपको अपना परिवार को बचाना होगा If you are a pastor, अगर आप एक पास्टर हो If you are elder or leader, अगर आप एल्डर हो या फिर लीडर You have responsibility to take a shield to protect your people. आपका वो responsibility है कि वो लोगों को कुछ नहीं होना चाहिए हम यहाँ पर है हम खड़ा कर रहा है जब तक हम यहाँ पर है वो लोगों को कुछ नहीं होगा डिसीजन ले लो Maybe they don't know anything. शायद वो लोग कुछ नहीं पता है But because of you, लेकिन आपके वजह से हमें they will protect. आपके वजह से वो लोग बचेगा क्योंकि आप वो विश्वास को लेकर चल रहे So I like the Joshua. इसीलिए जोशुआ को बहुत पसंद है। I mean the people are not those who are with him. They were not under the faith. जो जोशुआ के साथ था वो लोग बिल्कुल विश्वास में नहीं था वो। But only because of his faith. लेकिन जोशुआ जो खड़ा करके विश्वास में था। The wall of Jericho went down. वो जो जेरिको का जो दीवार था वो विश्वास के जोशुआ के विश्वास की वजह से जमीन में धस गया। The river of Jordan divided two feet. जोर्दन नदी था वो नदी को दो भाग कर दिया सोच के देखिए Because of he took the shield of faith. क्योंकि वो जो विश्वास को ढाल को लेके वो नदी पर गया वो दीवार को देख गया वो I saw many leaders. हमने पास में बहुत सारा लीडर्स को देखा They are always saying, वो लोग हमेशा इस प्रकार से कहता है, hey, my believer are not good. मेरा जो विश्वास है बकवास काम नहीं है वो We praying also no use. हम लोग इतना प्रार्थना करने से फायदा नहीं वो बदलेगा ही नहीं बदल सकता है they not going to see any change in their life. वो लोग कभी उसका जीवन में कुछ नहीं बदलेगा वो लोग मर जाएगा ऐसे ओके इस प्रकार से कह देता है Hallelujah. Because you opened the door to a man devil to attack your believer. क्योंकि आपने ही वो दरवाजा को खोला है और वहां से रास्ता बना दिया है तक करने के लिए बिकॉज यू बिलीविंग माई चिल्ड्रन माई डिसेबल और माई बिलीवर नॉट गोइंग टू चेंज क्योंकि आप ये विश्वास करते हो एक लीडर होने के नाते कि मेरा विश्वासी जो है वो बदलने वाला है बिकॉज ऑफ दैट द डोर्स वेर ओपन टू
the believer life. तो आपका सोच का वजह से वो आप दरवाजा खोल देते हो उस जगह में, वो एरिया में अपना आप सील को हटा देते हो, तो वहां से शैतान घुस जाता है. So I appreciate the ministry of the Paul apostle. इसलिए अपोस्टल पॉल का मिनिस्ट्री को हम बहुत appreciate करते हैं. People complained to him. बहुत सारे इंसान लोग बोला उसको कि तू कंप्लेन करना शुरू हो गया. Haman, people said, who made you apostle over us? तू कौन है अपोस्टल हो होने हमारे ऊपर, हम ज्यादा बड़े हैं तुमसे. इस प्रकार से बहुत सारा बात किया उसको. Haman, but when he saying, लेकिन जब उसने कहा, he said about that kind of church. वो इस प्रकार का कलीसिया के बारे में कहा, you are my praise. कि आप मेरा स्तुति हो. Haman, you are my crown. आप मेरा जो मुकुट हो. You are my joy. आपको देखने से मेरा दिल खुश हो जाता है. You are my glory. आप मेरा महिमा हो. What this believer did to this Paul? और विश्वासी लोग क्या किया? Who made you apostle about us? तू कौन है apostle होने हमारे ऊपर apostle? You are a wrong person. तू गलत इंसान है. But what Paul said? वहाँ पर Paul क्या बोल रहा है? Because he has a shield of faith. क्योंकि Paul जब कह रहा था, जो Paul के पास वो विश्वास का ढाल था. Amen. He said. उसने कहा, Haman, my people are good. मेरा जो इंसान है वो सब अच्छा है, कोई गलत नहीं है. Haman, behind they are doing many work against him. पीछे में पूरा वो लोग Paul को पत्थर मारा, लेकिन पोल आगे में अच्छा है, वो लोग अच्छा है. This is a real good leader. ये है एक अच्छा लीडर. Hallelujah. Hallelujah. They have never cared what happened behind. वो लोग नहीं देखता है कि पीछे पिछला जीवन में क्या हुआ या फिर पीछे क्या हो रहा. But they will hold the shield of faith. वो लोग विश्वास को लेगा, वो लोग विश्वास को लेता है, पकड़ता है. Amen. They will say, Amen, my children, they are the my glory. वो लोग बोलता है कि मेरा जो बच्चा है, वो लोग मेरा महिमा है, वो लोग आगे जाएगा, जाएगा. Amen. Tonight, Holy Spirit opening some of your spiritual understanding very clearly. आज पवित्र आत्मा आप में से किसी का जो सोच है, समझ है, आत्मिक समझ उसको खोल रहा. Holy Spirit taking us in the deep level. प्रभु यीशु हमें थोड़ा गहराई पर लेके जा रहा. Are you ready to take the shield for your family? आप तैयार हो अपने परिवार के लिए जो विश्वास का दाल है उसको लेने के लिए. If you are a husband, अगर वो आपका पति है, don't wait to take your wife to shield. आप मत रुकिए कि मेरा बीवी कर लेगा उसे, नहीं. If you are a wife, अगर आप एक पत्नी हो, डोंट वेट फॉर योर हस्बैंड टू टेक द शील्ड. आपको ऐसा नहीं कहना कि मेरा पति करेगा, वो करेगा, वो शायद करेगा. यू नीड टू टेक द शील्ड ऑफ फेथ. सबसे पहले आप उठाओ, आप जहां पर हो वो विश्वास को उठाओ आप. यस, हालेलुया. यू नीड टू टेक अ शील्ड टू प्रोटेक्ट योर चिल्ड्रन. वो ढाल को उठाओ विश्वास का, ताकि आप अपने संतानों को बचा सके. आर यू अंडरस्टैंडिंग टुडे? कोरा पास. हालेलुया. हालेलुया. आमेन. द ब्रेस्टप्लेट ऑफ righteousness is a faith to protect your spirit. जो ये breastplate of righteousness है, जो छाती का जो ढाल है, वो आपका आत्मा को बचाने के लिए. आप personally का बात कर रहे हैं. But the shield of faith. लेकिन जो ये shield है. For you and your whole family. आपके लिए और आपका पूरा परिवार के लिए बात कर रहा है. If you take a shield of faith. अगर आपने वो विश्वास के ढाल को लिया. Whole family going to come to Christ. पूरा परिवार इस समय आ जाएगा. Yes, tonight I know I am speaking some of you. और हमें जानते हैं कि हम आप में से किसी इंसान को बात कर रहे हैं. You never say they are not going to come. आपने कभी ऐसा नहीं करेगी, वो लोग कभी आगे नहीं आएगा, ऐसा नहीं कहना है. Sometimes people come to me and said, Pastor, I not believe my family member going to come to Christ. कभी-कभी कोई इंसान आता है, इस प्रकार से कहता है कि पास्टर, मेरा परिवार के लिए जितना भी प्रार्थना करो, वो लोग नहीं आएगा ईसा में, वो लोग वहाँ ही मरेगा. इस प्रकार से कहने वाला बहुत. Then I openly saying to them. तो वो पास्टर खुला-खुली बोलता है वो लोग. You just think how you came to Christ. आप सोच के देखिए, आप ईसा में से कैसे आए, क्यों आया आप. Before you came to Christ, you cannot understand it may happen. आप जब इस समस्या में नहीं आने से पहले आप भी सोचा था कि मेरे लिए तो नामुमकिन है इस समस्या. If God can change you, अगर आपको बदल सकता है, Haman, God can change your family members. तो आपका परिवार को भी बदल सकता है. Same. Hallelujah. Hallelujah. So, Haman, you need to believe. इसलिए आपको ये विश्वास करना है. Don't say the negative word. मतलब जो नहीं हो सकता है उसे वो बात को नहीं कहना है. When you are say and release the negative word, जब आप गलत बात मतलब नेगेटिव बात को आप बोलते हो, you are not keeping the shield of faith. आपका जो विश्वास का ढाल है उसको आप ऐसे नमा देते हैं. You open the windows and the door to attack your people. तो आप दरवाजा खोल देते हो और साथ दरवाजे के साथ आप खिड़की भी खोल देते हो, वहां से भी तीर आ जाता है. Amen. If your family all members are blessed spiritually, mentally, financially, they are sound, you are blessed. अगर आपका जो पूरा परिवार दिमागी तौर पर, प्राण के तौर पर और आत्मा के तौर पर आशीषित है, तो आपका आप भी आशीषित हो, आपका परिवार भी आशीषित है, आशीष फैल जाएगा. I mean, nowadays, I understood most of our Facebook viewers.
those who are continuous watching, now they are not under the sickness, they are came out many area, so I mean we no need to pray for them that way. Kyunki aaj ka hum sab is bilkul se hum dekha hai ki jo bahut din se hame follow kar raha hai dekhte ja raha hai wo log abhi bimar nahi hota hai wo log darta nahi hai wo log ke paas abhi chinta nahi hai ki abhi wo log ke liye wo jo chota mota prayer tha wo karne ka koi zarurat nahi hai. Amen, because amen, those who are coming new people, we are praying for them because our old believers, those who are watching us through this Facebook, now they need the word of God, they are growing in the word of God. Jo naya aa raha hai uske liye hum prarthna karna hai hame, kyunki hum bahut pyar karte hain sabko, uske liye hame prarthna karna padta hai, वापस वो सेम सेम चीज को दोहराना पड़ता है. लेकिन जो पुराना से जो बेहतर है उसको वो सब पूरा पता हो चुका है, उसे इसलिए उसको हम टीचिंग वचन देते हैं. Hallelujah. Hallelujah. So you need to take the faith, इसलिए, the shield of faith. इसलिए आपको विश्वास का जो ढाल है उसको आपको लेना है. Amen. If you take the shield of faith, अगर आप विश्वास के ढाल को लेते हो, all family member will protect. आपका पूरा परिवार को आप बचा सकते हैं. Amen. Some people are thinking only me and my family. कोई इंसान सोचता है कि बस मैं और मेरा परिवार. Amen. If you are doing business, अगर आप व्यापार करते हैं, you need to take a shield of faith for your business. आपको जो आपका व्यापार के लिए भी वो विश्वास को एक तम रखना है तान करके. I saw many spiritual people. हम देखा बहुत सारा आत्मिक इंसान. Actually, they don't know the real things. वो लोग को सच्चाई पता नहीं है. If they have a job, वो लोग के पास अगर नौकरी है. If they have a business, अगर वो लोग के पास एक व्यापार है. They never pray for that. तो वो लोग अपना व्यापार और बिजनेस के लिए प्रार्थना नहीं करते. Because they are thinking it is a worldly things. If I pray, it is a sin. तो वो लोग सोचता है कि ये तो दुनिया का पैसा है, दुनियादारी है. अगर हम इसमें करेंगे तो वो पाप है, डूब जाएगा. So they will pray, Lord, me and my husband, my wife, my children need to fill with the Holy Spirit, need to go heaven. तो वो लोग बस यही प्रार्थना करते हैं, अपना बिजनेस को भूल जाता है, अपने जॉब को भूल जाता है, मेरा पति, मेरे स्वर्ग जाना है, सबको स्वर्ग लेके जाओ प्रभु प्रभु, ऐसे प्रार्थना करते रहते हैं. Amen. You need to take the shield of faith. आपको वो जो ढाल है उसको आपको लेना है. Amen. If something come against your business, अगर कोई आपका व्यापार के खिलाफ भी आएगा, वो आ रहा है. Every day you need to pray for your business. आपको अपना व्यापार के लिए भी प्रार्थना करना है. Every day you need to pray for your job. अपना जो जॉब है उसके लिए भी प्रार्थना करिए. Every day you need to pray for, if you are taking job, you need to pray for your, amen, those who are higher officer. अगर आप जॉब कर रहे हो तो आपके ऊपर जो है उसके लिए भी आपको प्रार्थना कर देना है. Amen. If you are a student, you need to pray for your education. अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप आपका पढ़ाई लिखाई के लिए, अपना टीचर के लिए भी प्रार्थना कर देना. You need to pray for your friends and the teachers. आप अपने दोस्तों के लिए प्रार्थना करो, अपने टीचर्स के लिए प्रार्थना करो, सबके लिए प्रार्थना करो. Amen. Every area you need to take the shield of faith. हर एरिया पर आपको विश्वास को लेना होगा. Amen. Then everything controlled by God. तो सब चीज प्रभु आपके विश्वास के द्वारा प्रभु कंट्रोल करेगा हर चीज को. If you are not praying for your friend, अगर आप अपने दोस्तों के लिए प्रार्थना नहीं करते, Amen, through the friends, devil can attack your life. तो वही दोस्त को इस्तेमाल करके शैतान को चांस मिल जाएगा, आपको वहां से अटैक करेगा. Amen, if you are not praying for your teacher, अगर आप अपने टीचर को, टीचर के लिए प्रार्थना नहीं करते हो, devil can use your teacher. तो जो शैतान है वो उसको इस्तेमाल करेगा. Amen. If you are doing partnership business, अगर आप एक partnership business करते हो, if you are not praying for your partner, अगर आप अपने business partner के लिए प्रार्थना नहीं करते हो, devil can use your partner to destroy your business. शैतान वो आपका partner को इस्तेमाल करके आपका जो व्यापार है उसमें आपको तबाही, तकलीफ लेके आएगा. Why I am saying this very clearly? क्यों आपको इतना साफ से बता रहा है? Many children of God, they are not success in their business, job and that area. जो बहुत सारा परमेश्वर संतान अपने business में success नहीं है, व्यापार नौकरी उस पर फेल होकर रखा है. Hallelujah. I mean, it is a spiritual things, not only clapping and praying. I mean, you need to protect if your husband, wife, children and everything what is belongs to you, you need to guard and protect. जो ये जो आत्मिक चीज है वो बस ताली बजा के कलीसिया में आके हालेलुया बोलना नहीं है. जो भी चीज आप करते हो, आपका व्यापार, आपका नौकरी, हर चीज के, आपका मम्मी, आपका पापा, आपका टीचर, आपका हर चीज के लिए अन्य भाषा में प्रार्थना करिए या फिर नॉर्मल लैंग्वेज प्रार्थना करिए, आपको करना होगा. Amen, here understanding. आप समझ रहे हो. Amen. When God created Adam and put him in the garden of Eden. जब प्रभु ने एडम को बनाया था और उसको ईडन गार्डन पर डाला था. Two duty God gave him. उसको दो काम दिया था प्रभु. Amen. Work the garden and guard the protect the garden. सबसे पहले काम करो, उसको बनाओ और उसको बचा के रखो. Amen. This is the work for us. वो हमारा, हमारे परमेश्वर से हमारे लिए वो काम दिया है प्रभु. We need to protect. हमें
बचा के रखना है अपना जो भी चीज है उसे. Those who are watching us today, जो हमें देख रहा है, you don't give your responsibility to other person, take your shield tonight. जो आपका responsibility है उसको अलग इंसान को ओ मेरे लिए प्रार्थना कर दो, पास्टर मेरे लिए प्रार्थना. नहीं, आप खुद का अपना विश्वास को उतारो, अपना व्यापार को खुद प्रोटेक्ट करो आज. Yes, we going to pray for you today. और हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे जरूर आज. Yes, pray for your business. आपका व्यापार के लिए भी प्रार्थना करने वाले हैं. Hallelujah. Oh, Rabba, some people are thinking they are giving the tithe or offering from their business. कोई कोई लोग सोचता है कि वो लोग tithes और offerings लोग अपना व्यापार से देता है. But you have responsibility to protect your business. लेकिन आपका वो responsibility, आपका वो काम है कि आप अपना व्यापार को आप खुद से protect करना होगा आपको. Hallelujah. How many are understanding? Thank you, Jesus. How many are ready to take your shield of faith? आप में से कितना इंसान तैयार हो आप विश्वास के ढाल को उठाने के लिए आज. Amen. When you are in the right way with God, जब आप एक सही रास्ते पर होते हो परमेश्वर के साथ, devil can use some people to disturb you. तो शैतान इस्तेमाल करेगा कोई कोई इंसान को ताकि वो आपको तकलीफ पहुंचा सके. हमें so many people said God, devil is using that person to against me. तो बहुत सारे इंसान लोग कहता है कि शैतान उसको इस्तेमाल कर रहा है मेरे जीवन में कठिनाइयां लाने के लिए. If you find some people devil is using against you, अगर आपने कोई इंसान को मिला है जो शैतान आपके खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है, you protect them especially more than any other people. तो वो इंसान के लिए आपको बिल्कुल प्रार्थना करना है, अपना विश्वास को उधर फोकस कर देना है ताकि वो बच जाए. Yes, you need to protect them. और उनको बचा के आपको भी वो अटैक नहीं आ सकेगा. I mean, I saw in my life many areas it happened. हमने देखा कि जीवन में बहुत सारे जगह पर ऐसा हुआ पास्टर के जीवन पर. I mean, I saw some people are doing business when everything come negative, but they protected. I mean, their business by shield of faith. जब सब कुछ वो लोग व्यापार में, क्योंकि समय आता है सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया था, तब वो लोग विश्वास के द्वारा, कुछ नहीं था वो लोग विश्वास था, वो लोग खड़ा किया अपना दाल को ताकि खड़ा रहा हो. I mean, in my ministry also I thought about it finish that time. I mean, I used shield of faith, it came out. तो एक समय आया था कि पास्टर ने सोचा था कि शायद ये मिनिस्ट्री अभी खत्म हो जाएगा, लेकिन उस समय पास्टर ने हाँ नहीं होगा, शील्ड ऑफ फेथ को उठाया, अभी करेगा हम ऐसा. हालेलुया. How many are understanding today? आज आप समझ रहा है कितना आप में से इंसान. I mean, I know you going to take a shield of faith tonight. तो हम ये विश्वास करते हैं कि आज आप अपना खुद का शील्ड ऑफ फेथ को आप ढाल को उठाओगे. You need to believe for your family members. आपको विश्वास करना है आपके परिवार के लिए. They are not believing. वो लोग तो विश्वास नहीं करता है. They are not praying like you. और वो लोग प्रार्थना नहीं करता है आपकी तरह. They are not worshiping like you. और वो लोग आपकी तरह आराधना भी नहीं करता है. But you need to believe behalf of them. लेकिन आपको वो लोग का जो वो लोग का बिहाफ, वो लोग का प्रार्थना को भी आपको कर देना है वो लोग. Why we receive a Holy Spirit? क्यों हम पवित्र आत्मा को ग्रहण करते हैं? Because Jesus prayed for us. क्योंकि ईसा मसीह हमारे लिए प्रार्थना करते रहता है, करता है, कर दिया है सब कुछ. Jesus said, I am going to the heaven. और ईसा मसीह ने इस प्रकार से कहा था कि मैं स्वर्ग जा रहा हूँ. I will ask to the Father. और मैं अपने पिता को मांगूंगा. To Holy Spirit for you. जो पवित्र आत्मा है वो आपके अंदर रहे. Because of Jesus prayer we receive the Holy Spirit. ईसा मसीह की प्रार्थना की वजह से पवित्र आत्मा हमारे अंदर है अभी. Amen. Because of Jesus prayer we are protected. ईसा मसीह की प्रार्थना की वजह से हम बच के रखे. The same way, उसी तरीका से, Amen, we have responsibility to pray to protect other people. हमारे पास वो responsibility है इंटरसेस कर अलग इंसान के लिए जो कमजोर है आपसे, उसके लिए प्रार्थना करना है आप. Amen. In the time of crucifixion of Jesus, जब ईसा मसीह मरण के समय पर, Amen, Jesus said to the disciple, ईसा मसीह ने अपने चेले लोगों को कहा, Devil going to tempt you and test you. और वहाँ पर शैतान आपको अभी थोड़ा तकलीफ पहुंचाएगा, टेस्ट करेगा. Amen. That time Peter said, No, nothing going to happen me. पत्रस कॉन्फिडेंट था, like, मुझे कुछ नहीं होगा, नहीं हो सकता. I am going to die with you, Jesus. मैं आपके साथ मर जाऊंगा. Jesus said, No, today, Amen, before rooster crow, three times you going to deny me. और ऐसा बोला कि आज सुबह नहीं होने से पहले, जब मुर्गी तीन बार दो बार नहीं, कुकरे को नहीं बोलने से पहले तू मुझे तीन बार धोखा देगा. इट इज इम्पॉसिबल. पत्र से कहा, ईसा ये आप इम्पॉसिबल बात कर रहा है. But Jesus said, ईसा ने कहा, I prayed for you. मैंने आपके लिए प्रार्थना कर चुका है. Amen. Your faith never fail. आपका जो विश्वास है कभी ना गिरे. Amen. He went through the temptation. उस समय वो कठिनाई से गुजरा. The Peter went through the temptation. पत्रस कठिनाई से गुजरा. He denied. उसने धोखा दिया. But what Jesus said? ईसा मसीह ने क्या कह के रखा था? Your faith never going to fail. आपका जो हमें आपके लिए प्रार्थना कर चुका हूँ कि आपका जो विश्वास है वो कभी ना हिले. Amen. Sometime. कभी-कभी. God allows some problem in our life. ईसा मसीह हमारे जीवन पर कुछ-कुछ कठिनाइयां आने देता है. But our faith, He never allowed to
lose our faith. लेकिन जो विश्वास का ढाल होता है, faith होता है, उसको वो हिलने का इजाजत नहीं देता है, क्योंकि वो प्रार्थना कर चुका है, हमारा विश्वास firm रहे. Because of Jesus' prayer, Peter was restored. ईसा मसीह की प्रार्थना की वजह से ही पीतर गिल्टी कॉन्शियस में जाके वो पूरा निकल गया, वापस ठीक हो गया. Amen. So, I mean, the most of the wives, their husband may be not born again. They are saying, "Oh, if my husband is agree with me, the my house going to be heaven." तो पत्नी लोग जो अपने पति को ऐसे बोलता, आया काश मेरा पति ईसा को जानता था, तो मेरा जो घर स्वर्ग बन जाना था. But they are not praying. लेकिन वो लोग प्रार्थना नहीं कर रहा. Every day I am saying, but they are not obeying. हर दिन हम कहता है, पर वो लोग मेरे बात को नहीं सुनता है. I mean, you need to take a shield. आपको वो विश्वास की ढाल को लेना होगा. You don't blame, don't complain. आप ना blame करें ना complain करें. Hallelujah. Hallelujah. I mean, if tonight if you taking the shield of faith. अगर आज रात आप ये decision लिया है कि आज मैं विश्वास की ढाल को उठाऊंगा. You going to see great change in your family. आप अपने परिवार में एक बहुत बड़ा बदलाव को देखने वाले हो. Amen. Oh, Rabba Shanta. Beginning time of our prayer, Holy Spirit said, many family going touch today. और शुरुआत में पवित्र आत्मा ने आज हमें सब दिया था कि आज बहुत सारा परिवार में शांति आएगा, अच्छा हो जाएगा. That time I don't have this revelation what I am preaching to you. तो उस समय पास्टर को भी पता नहीं था कि पास्टर जो अभी प्रकाशन से बात कर रहा है, पास्टर को भी पता नहीं था कि ऐसा भी होता है बोलकर. Amen. I am notice another. यहाँ पर पास्टर जो prepare कर रहा है, बिल्कुल पूरा अलग है. Amen, but what I'm sharing, this is a different. लेकिन जो पास्टर बोल रहा है वो फिर ऊपर से आ रहा है, स्वर्ग से आ रहा है. Hallelujah. I can understand some of you going to take a shield of faith. इसलिए हम ये समझ सकते हैं कि वो स्वर्ग का बात है, वो आपको विश्वास आएगा और आप अपना ढाल को उठाओगे. If your husband is a drunkard, if he is an adultery man, believe behalf of him. अगर आपका पति दारू पीता है, या फिर आपको मारता भी है, या फिर आपको बहुत तकलीफ पहुंचाता है, उसके लिए आप शांति रहिए, आप विश्वास करिए कि वो ठीक हो जाएगा. If your children is drugs addict or alcohol addiction, I mean you just believe because of them. अगर आपका जो बेटा बेटी है वो ड्रग्स में फंस चुका है, या फिर एडिक्शन, अल्कोहल एडिक्शन, तो आप उसके लिए आपको विश्वास करना होगा, खड़ा रहना होगा आपको. I mean, through your faith, God going to do the work of their life. और आपको आपके विश्वास को इस्तेमाल करके वो लोग के जीवन पर जो चाहिए वो प्रभु कर देगा. Amen. When Lazarus was died and kept in the tomb. जब लाजरस मर चुका था और उसको जो वो टॉम्ब पे डाल चुका था. Jesus went there. ईसा मसीह वहाँ पर गया. And Martha came. वहाँ पर मार्था आया. Martha, Jesus said he going to resurrect. और ईसा मसीह कहा कि ये जी उठेगा भी. Martha was a very theological woman. तो ये मार्था था जो बहुत दिमागी तौर से सोचने वाला एक बहुत intellectual औरत था. Amen. She know theology. कि वो उसको पूरा जो थियोलॉजी होता है उसको पता था. So she said, yes, I know it, Lord. I mean, he going to resurrect in the final last days. मैं जानता हूँ प्रभु, उसने लिखा हुआ है वचन पर कि वो आखिरी के दिन वो जी उठेगा. Amen. Then Jesus said, I am the resurrection. तब ईसा मसीह ने कहा, क्या मैं हूँ resurrection? Then she didn't understand. तो मार्था को तब वो सुपर नहीं समझ में नहीं आया क्या? Then Mary came. तब मेरी आया. Jesus said to Mary, Mary को कहा, if you believe, अगर आप विश्वास करते हो, your brother going to come out. आपका जो भाई है वो जी उठेगा. Because you need to understand, Lazarus already died. क्योंकि आपको समझना है कि Lazarus मर चुका था. He cannot believe. अभी Lazarus मर चुका है, वो विश्वास नहीं कर सकता है. हमें he was in the tomb. वो अभी टॉम पर है. Last 4 days before he died. चार दिन पहले वो मर चुका है. But Jesus said. लेकिन ईसा ने कहा. Jesus said to Mary. मेरी को कहा. If you take a shield of faith. अगर आप का विश्वास को आप लेते हो आज. If you believe for your brother. अगर आप आपका विश्वास अपने भाई के लिए विश्वास करते हो कि वो जी उठेगा. You going to see the glory. तो आप देखोगे कि महिमा. She believed. तो मैं विश्वास करता हूँ. Amen. So Jesus brought Lazarus from the tomb. तो इसीलिए उसके विश्वास को देख ईसा मसीह ने लाजरस को उस कब्र से निकाला. Amen. In your family maybe some people can't believe God. आपके परिवार में शायद कोई इंसान है जो विश्वास नहीं कर सकता. They are totally spiritually died. कि वो लोग आत्मिक में बिल्कुल मर गया है वो लोग का आत्मा. But if you take a shield of faith. लेकिन अगर आप उसके बिहाफ पर आप जो विश्वास के दाल को उठाओगे. Jesus going to resurrect them. ईसा मसीह उसको सबको जी उठाएगा, सबको एक-एक को. Yes, in the name of Jesus. यीशु के नाम से. We going to pray for you. Hallelujah.
प्रार्थना करने वाले इफ एनीबॉडी सफरिंग सिकनेस इन योर बॉडी अगर आपके में से किसी का कुछ बीमार है आपके शरीर वी बिलीविंग फॉर यू हम आपके लिए विश्वास करते हैं आज यस इफ एनी फैमिली मेंबर सफरिंग विद द सिकनेस अगर आपका परिवार में कोई बीमार से गुजर रहा दे कैन नॉट बिलीव बोलो विश्वास नहीं कर सकता बट इफ यू बिलीव फॉर देम लेकिन अगर आज आप बोलोगे मैं विश्वास करता हूं यस यू गोइंग टू सी द मिरेकल आपका विश्वास की वजह से आपका भाई बहन दीदी माता सबको चंगाई मिल जाएगा यू डोंट जज पीपल व्हाट यू आर सीइंग आउटसाइड आप जो बाहर में देखते हो उसको उसके बोलना शुरू मत करो सब कुछ यस टेक अ शील्ड ऑफ फेथ जो विश्वास के ढाल को लेके चलो यस आमेन वी कैन अंडरस्टैंड इन द होली स्पिरिट हम समझ रहे हैं पवित्र आत्मा में मेनी फैमिली गोइंग टू सी द ग्लोरी ऑफ गॉड बहुत सारा परिवार में शांति परमेश्वर का महिमा आएगा आमेन मेनी चिल्ड्रन गोइंग टू बी आमेन कम टू द किंगडम ऑफ गॉड बहुत सारा संतान परमेश्वर के राज्य पर आएगा Amen. Many miracles you're going to see. बहुत सारा चमत्कार आप अपने आंखों से देखोगे Because tonight, कि आज रात, you're going to take the shield of faith. आज आप अपने विश्वास को लेंगे Those who are watching us, जो हमें देख रहा है Take the shield today. जो ढाल को आज पकड़िए अपने हाथ में Believe for you. अपने आप पर विश्वास करिए Amen. Believe for your prayer and spiritual life. अपने प्रार्थना के लिए विश्वास करिए अपने आत्मिक जीवन के लिए विश्वास करिए Believe for your family अपने परिवार के लिए विश्वास करिए बिलीव फॉर योर बिजनेस एंड जॉब आपका व्यापार आपके नौकरी के लिए विश्वास करिए बिलीव फॉर योर एजुकेशन आपका जो पढ़ाई लिखाई उसके लिए विश्वास करें बिलीव फॉर योर फ्यूचर आपका जो आने वाला कल है उसके लिए विश्वास करें बिलीव फॉर योर पास्ट जो पीछे चला गया उसके लिए भी विश्वास करें वो ठीक हो जाएगा बिलीव फॉर द प्रेजेंट लाइफ अभी क्या हो रहा है उसके विश्वास करें अभी ठीक हो जाएगा एवरी एरिया हर जगह पर टेक द शील्ड ऑफ फेथ अपना जो विश्वास है उसको ताला मखा मरो से याल बालाबा Yes, we are going to pray for you. हम आपके लिए प्रार्थना करने वाले. Yes, right now in the name of Jesus. अभी पर यीशु के नाम से. Yes, many of you are filled with the faith. आप में से बहुत सारे इंसान लोग को विश्वास से भर गया है. Many area you give up. बहुत सारे एरिया पर आप हार मान चुके थे यू ऑलरेडी गेव अप आप हार मान गया है बट टुनाइट द होली स्पिरिट से लेकिन आज पवित्र आत्मा कह रहा यू आर कमिंग बैक अब वापस आ रहा है यस यू आर अराइजिंग अब खड़ा हो रहा है लाइक अ लाजरस केम आउट फ्रॉम द टॉम जैसे लाजरस मर के जीवित हुआ था यस यू आर फेथ इज कमिंग बैक आपका जो विश्वास आ रहा है योर स्पिरिचुअल लाइफ इज कमिंग बैक आपका आत्मिक जीवन आ रहा है योर अनॉइंटिंग इज कमिंग बैक आपका अभिषेक आ रहा है कापो योर प्रेयर लाइफ इज कमिंग बैक आपका प्रार्थना का जीवन आ रहा है योर वर्शिप इज कमिंग बैक वापस आ रहा है The prophecy is coming back. भविष्यवाणी वापस आ रहा है The revelation is coming back. अभिषेक वापस आ रहा है The love of God is coming back. परमेश्वर का प्यार वापस आ रहा है शर अब खावा लोरा बाबा बाबा लीगा बस योर फैमिली मेंबर्स गोइंग टू कम टू क्राई आपका परिवार ये समय आएगा एवरी बाइक स्लाइडर बिलीवर कमिंग बैक जो गिर चुका है इस समय वो वापस खड़ा होगा यस इन द नेम ऑफ यीशु के नाम से बिकॉज़ ऑफ योर फेथ आपके विश्वास के वजह से टेक द शील्ड वो विश्वास के ताल को उठाइए यस वी टेक द शील्ड ऑफ फेथ हम ताल को लेते हैं इन द नेम ऑफ यीशु के नाम से इन द नेम ऑफ यीशु के नाम से लोरा बाबा खावा सतालेबो थैंक यू धन्यवाद देते हैं थैंक यू जीसस आपके प्यार के लिए धन्यवाद लोरा माशा को याद आ पाना थैंक यू लॉर्ड धन्यवाद यीशु थैंक यू लॉर्ड धन्यवाद प्रभु यीशु दोस को आर वाचिंग अस टुडे लॉर्ड जो हमें आज देख रहा है यीशु वी प्रेइंग फॉर द चिल्ड्रन सबके लिए प्रार्थना करते हैं प्रभु यस हील देम टुडे चंगा करे अभी उन लोग बीमारी से इफ एनी प्रेयर रिक्वेस्ट अगर कोई कोई प्रार्थना का विषय है हम यू गोइंग टू प्रे फॉर यू हम आपके लिए प्रार्थना करने वाले हैं अभी इस वक्त यस आई मीन यू कैन राइट डाउन राइट नाउ आप लिख सकते हो अपना प्रार्थना का विषय आई मीन दोस को आर इन द क्वारंटाइन और जो क्वारंटाइन सेंटर पर है हम वी गोइंग टू प्रे फॉर यू राइट नाउ हम आपके लिए प्रार्थना करने वाले अभी इस वक्त आई मीन हियर वन प्रेयर रिक्वेस्ट आई कैन सी चुम चुम यहां पर चुम चुम ने एक प्रार्थना का विषय भेजा है आमेन दे आर इन द क्वारंटाइन वो लोग क्वारंटाइन सेंटर पर है आमेन जीसस इज गोइंग टू हील यू राइट नाउ आप ठीक हो जाएगा आप भी इसी वक्त यीशु के नाम से यस थैंक यू जीसस विश्वास करिए योर टेस्ट इज गोइंग टू बी नेगेटिव इन जीसस नेम आपका टेस्ट नेक्स्ट टेस्ट नेगेटिव होगा यीशु के नाम से इन द माइटी नेम ऑफ जीसस यीशु के नाम से इन द माइटी नेम ऑफ जीसस यीशु के नाम से टेक द शील्ड ऑफ फेथ वो जो विश्वास के ढाल को उठाइए फॉर योर हेल्थ अपना शरीर के लिए फॉर योर हस्बैंड अपना पति के लिए फॉर योर वाइफ अपना बीवी के लिए फॉर योर चिल्ड्रन अपने संतानों के लिए फॉर योर चर्च अपने कलीसिया के लिए फॉर योर नेशन अपने देश के लिए फॉर योर रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स आपके रिलेटिव्स के लिए आपके दोस्तों के लिए रबो रबा संदर थैंक यू जीसस थैंक यू लॉर्ड धन्यवाद यीशु
Lord, we praying for thy children's jobs. परिवार प्रभु हम आपके संतानों के नौकरी के लिए प्रार्थना करते हैं. Help them to protect their job. वो लोग मदद करें कि वो लोग अपना नौकरी को बचा सकने के लिए. Help them to protect their business. वो लोग अपने व्यापार को बचा सकने के लिए मदद करें. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु. Give this insight in their spirit, Lord. ये जो जो ये प्रकाशन है प्रभु उसको उनके जो आत्मा में डाल दे प्रभु. Yes. Maraba Santa. Let them take a responsibility and let them guard what things belongs to them. वो लोगों जो अपना responsibility को लेने दे और प्रभु guard करने दे प्रभु कि जो भी चीज उनका है उसका बीवी परिवार जॉब नौकरी हर एक चीज को वो guard कर सके प्रभु. Yes. Maraba Santa. Yes. Holy Spirit is saying to you. पवित्र आत्मा आपको कह रहा है. Through your faith. आपके विश्वास के कारण. Your family going to come to Christ. आपका परिवार ईसा में आएगा. So Bible says, if you believe in Christ. इसलिए वचन कहता है कि अगर आप ईसा में विश्वास करते हैं. You and your household going to save. आप और आपका पूरा परिवार बच जाएगा. मेरी पेश कोल भी आ. That word never said if you pray, your family going to save. वचन इस प्रकार से नहीं कहा कि अगर आप प्रार्थना करोगे तब आपका परिवार बचेगा. If you believe, अगर आप विश्वास करते हो, when you pray, you need to believe. जब आप प्रार्थना करते हो, आपको बस जुबान से नहीं, आपको विश्वास के साथ प्रार्थना करना है. Protect your family members. आपका परिवार को आपको विश्वास के साथ प्रार्थना करके बचाना है. Never allow the devil to come and attack them. कभी शैतान को आके अटैक कर देना दे. Yes, Lord Jesus. कोल बे मांते का. Lord, we praying for every children. हम सबके लिए प्रार्थना करते हैं आज प्रभु. Protect them from every evil. सबको उस शैतान के नजर और काम से बचा के रखे. Protect from every sickness. सब बीमारी से बचा के रखे. Protect from every family problem. जो भी परिवार में कठिनाइयां है बचाइए. Protect from every financial problem. पैसा की कमी से बचाइए यीशु. Protect them every area of their life. हर जगह से बचा के रखिए प्रभु. Yes. कोल बे If anybody is suffering with a sickness, अगर आप ऐसे कोई बीमारी से गुजर रहा है, heal them, Lord. चंगा करे अपने संतानों को यीशु. Heal them perfectly. चंगा कर दे पूरी तरीका से प्रभु. Yes, Jesus. कोल बे मान. If any of our family members suffering with a sickness, अगर हमारे परिवार में कोई भी बीमारी से गुजर रहा है, heal them right now, Jesus. अभी इसी वक्त ठीक हो जाओ यीशु के नाम. If any people suffering sickness in our church, अगर कोई कली हमारे कलीसिया से भी कोई बीमारी से गुजर रहा है, be healed right now. चंगा हो जाओ यीशु के नाम. Yes. Also, Romans. Yes, Lord. Liba Santa. Help us to take the shield of faith. Rago sur kelbia masa. हमें मदद करे वो विश्वास के ढाल को लेने के लिए. Sharama ko sharba dalathana. Yes. The Holy Spirit is pouring out. Upon you, the spirit of the Lord is coming on you. Oh, pavitra atma hai. Pavitra atma aapke upar aa raha hai. Yes, like a rain. Oh, barsaat ki tarah. The spirit of faith. Oh, atma vishwas ka. Today you going to take the shield. Aaj, aaj aap apna jo dhal hai usko aap lene wale ho. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु. Thank you, Jesus. पवित्र यीशु धन्यवाद. Thank you, Jesus. धन्यवाद. Thank you, Jesus. We're praying for your husband and your sisters and mother. हम आपका पति के लिए, आपका पति के लिए, आपका भाई के लिए, आपका बहन के लिए, सबके लिए प्रार्थना कर रहे हैं. Thank you, Jesus. We're praying for your kidneys. आपका जो किडनी है उसके लिए हम प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु. चंगा कर दे. And God going to heal. प्रभु ठीक कर देगा किडनी. Thank you, Jesus. बोरा पासा. Hallelujah. खेलते हैं की. Amen. One prayer request from the. God Amen. Jesus. Chandi Mohan, Tripura. Amen. We are praying for stomach healing. जो चांदी मोहन है त्रिपुरा से, केल्बिया मानसा, हम आपके जो पेट दर्द की चंगाई के लिए प्रार्थना कर रहे हैं. Yes, God going to heal right now in Jesus name. और प्रभु उसको अभी इसी वक्त चंगाई करेगा. Thank you, Jesus. We are praying. Yes. Neish Sholo, I'm going to be praying for your whole family members. Neish Sholo, हम आपका पूरा परिवार के लिए प्रार्थना कर रहे हैं. So Mary Lama, your mother going to be healed from the leg pain. Simari Lama, आपका मम्मी का पैर ठीक हो जाएगा. आप चेक करके देख लीजिए. Hallelujah. खोल चुके हैं. Thank you, Jesus. खोल चुके हैं. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Every paralyzed person be healed in Jesus' name. जो paralysis से गुजर रहा है, यीशु उसके नर्व शरीर को चंगा कर दे यीशु के नाम. Amen. Every arthritis be healed. Arthritis ठीक हो जाए यीशु के नाम से. Yes, Dan Victor. Amen. We praying for you right now. Then Victor, हम आपके लिए अभी इस वक्त प्रार्थना कर रहे हैं. Lord, heal that person from every arthritis. वो arthritis से ठीक कर दे प्रभु. Thank you, Jesus. Lord, we pray for everyone. सब प्रार्थना विषय के लिए हम प्रार्थना कर रहे हैं अभी. Heal everyone. सबको चंगाई कर दे प्रभु. Deliver everyone. सबको ठीक कर दे. Thank you, Lord. We bless everyone. हम सबको आशीष करते हैं. Thank you for this blessed day. इस आशीषित दिन के लिए. Thank you for the special revelation. आपका वो जो प्यारा सा प्रकाशन के लिए धन्यवाद. Thank you for everything. सब चीज के लिए धन्यवाद. In Jesus name we pray. यीशु के नाम से प्रार्थना करते हैं. Amen. Amen. God may bless you. परमेश्वर आपको आशीष करे. We can see the glorious hand upon your life. हम देख सकते हैं प्रभु यीशु का जो महिमा वाला हाथ है जीवन पर. Amen. You need to take the shield of faith for your you and for your family and whatever things belongs to you. आपको आपका विश्वास का ढाल को लेना है आपके आपके लिए आपके परिवार के लिए और जो भी चीज आपके अंदर में आता है आपके सोच में उसके लिए लेना है. Amen. Tomorrow is a Friday. कल फ्राइडे है. We have a Zoom meeting. हमारा Zoom सर्विस होगा वहाँ पर. We are talking about the leadership, good leader. वहाँ पर हम एक लीडरशिप के बारे में बात कर रहा है. Amen. Saturday, if God allow, I will continue this topic about the shield of faith. अगर सैटरडे को अगर गॉड बोलेगा तो हम वापस ये विश्वास के बारे में कहने वाले हैं. Amen. There is a many hidden secret in that word. अभी तो 20 लगाया है उसके अंदर और बहुत सारा राज छुपा है. Amen. God may help you and bless you. परमेश्वर आपको आशीष करे और आपको आशीषित रखे. You can invite your friends or family members, those who need a healing prayer for tomorrow, soon. कल आप अपने जो जिसकी अगर कोई बीमार है आपके परिवार में या फिर रिलेटिव्स में दोस्त भी हो सकता है उसको आप Zoom सर्विस में बुला सकते हो. Amen. God may bless you. आपको प्रभु आशीष करे. We'll see tomorrow. कल हम मिलते हैं. Amen. Thank you. कॉल भी आ रहा है.